अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं दोस्तों? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। आज एक मल्टीमीटर का रिव्यू लेके आया हूँ। तो ये जो मैं ख़ुद यूज़ कर रहा हूँ, अच्छा मल्टीमीटर, तकरीबन मुझे 5-6 महीने हो गए यूज़ करते हुए। तो देखते हैं आज इसमें क्या है। सबसे पहले इसमें जो है वो मैं आपको यहाँ से दिखा दूँ। ये इसमें 3 बैटरियाँ आती हैं AAA साइज़ की, जो इसमें आएंगी इसको पावर करने के लिए। ये देख रहे हैं आप, AAA साइज़ की 3 बैटरी हैं। तो ये इसमें डलती हैं। तो तकरीबन 5-6 महीने हो गए मुझे यूज़ करके, तो अभी तक तो चल रही हैं, अभी तक तो कुछ इशू नहीं है। तो जब ख़त्म हो जाएंगी फिर रिप्लेस करना पड़ेंगी, लेकिन ठीक है। इसके अलावा ये मैग्नेट है, इसमें बहुत अच्छा पावरफुल मैग्नेट है, जो है वो हैंग करने के लिए, प्लस ये हैंग करने के लिए दूसरा भी और शॉक प्रूफ कवर है। अच्छा फैल्ट में अगर गिर जाए कुछ हो जाए तो वो अच्छा कवर है ये इसका प्रोटेक्शन के लिए। आगे से देखते हैं इसके फीचर्स क्या क्या हैं। यहाँ पे ऑफ़ है, आपके इस तरफ भी ऑफ़ है। तो ये NCV है। NCV मतलब आपका कोई लाइव लाइन है या कुछ चेक करने के लिए। तो जैसे ये लाइव लाइन है अभी मेरे पास, ये मैं ऑन करता हूँ, अभी बटन बंद है। ठीक है, मैंने ऑन की, देख रहे हैं ये दिखा रहा है। तो इस हिसाब से ये लाइव लाइन चेक करने के लिए ये सेंसर इसका आगे ये दिखाता है। ठीक है, उसके अलावा फिर इसमें ये एम्पेयर है, एम्पेयर चेक करते हैं। ऑटो एम्पेयर है, AC है, DC है। तो इसमें आपके ये लीड्स हैं साथ में, जैसे साथ में लीड्स दी गई हैं। तो ये एम्पेयर चेक करने के लिए आप जो है इससे एम्पेयर चेक कर सकते हैं। ठीक है, उसके बाद में आपका मिली एम्पेयर है, जो छोटी यूनिट है एम्पेयर की। मिली एम्पेयर में अगर कोई वैल्यू है तो ये आप चेक कर सकते हैं। और साथ में NCV की लाइट भी इसमें है, वो मैं आपको दिखा नहीं सका। तो ये लाइट भी इसमें LED भी है NCV के लिए। और ये एम्पेयर हो गया। फिर हार्ट से फ्रीक्वेंसी आपकी, वो फ्रीक्वेंसी भी आप मेजर कर सकते हैं इससे। इसके अलावा फिर कैपेसिटेंस है आपकी, कैपेसिटेंस आप भी इससे मेजर कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे आपके 3 फंक्शन है, यहाँ पे आपकी 3 फंक्शन है, जिनमें मैं आपको दिखाता हूँ। ये 3 फंक्शन है, इनमें जो आपका डायोड मोड है और रेजिस्टेंस है और बीप मोड है। तो ये आप जो हैं वो फंक्शन से यहाँ चेंज कर सकते हैं, फंक्शन वाली की से। तो यहाँ बीप है, ये डायोड मोड है। ठीक है, ये इस बटन प्रेस करने से आप कर सकते हैं। प्लस ये आपका आगे टेम्परेचर है, ये आपका थर्मोकपल इसके साथ आता है, वो अभी दूसरे बॉक्स में पड़ा हुआ है। इन यहाँ पे लगता है दिन 2 में, कॉमन में और इसमें। तो फिर आप इससे टेम्परेचर भी जो है वो देख सकते हैं, टेम्परेचर में ये निकाल सकते हैं। एक प्रोब आती है साथ में इसके, जैसे ये लीड्स हैं ऐसे प्रोब भी। ठीक है, तो ये हो गया। इसके अलावा आपका फिर मिली वोल्ट है, मिली वोल्ट आप इससे मेजर कर सकते हैं। AC DC ऑटो है ये। तो मिली वोल्ट और ये वोल्टेज है, यहाँ पे वोल्टेज भी आप मेजर कर सकते हैं। तो ये मैक्सिमम इसके कितने हैं, 600 वोल्ट की जो है वो बताया है इसने। इसके अलावा इसको होल्ड फंक्शन भी है, अगर वैल्यू आपने जो होल्ड करनी है तो। और इसके अलावा जो सबसे अच्छा मुझे फंक्शन लगा वो लाइट इसमें काफ़ी अच्छी है। लाइट ही देखें, लाइट भी इसकी LED जो बैक लाइट है इसमें है इसमें। और अगर आप इसको प्रेस करके रखेंगे तो ये सामने में LED भी है इसकी, ये देख रहे हैं आप, ये LED भी अच्छा फंक्शन है आप इसको यानी देखने के लिए। तो रात को अगर अंधेरा हो तो ये आप काम कर सकते हैं, इसको ऑफ़ कर सकते हैं। ठीक है, तो ये है इसका फंक्शन। अच्छा मल्टीमीटर है, एक बेसिक काम के लिए अच्छा है, यानी एक रीज़नेबल प्राइस भी इसकी। तकरीबन भी मेरे हाल में $20 से $25 का शायद AliExpress पर है। तो ये आप यूज़ कर सकते हैं, अच्छा मल्टीमीटर है। एक जो है वो नॉर्मल रूटीन में आम कामों के लिए अच्छा मल्टीमीटर है, बेसिक यानी जिसको आप बोलें। बहुत हाई एंड भी नहीं है और बहुत बोले लो एंड भी नहीं है, लो एंड भी नहीं है, अच्छा है, यानी एक आम इस्तेमाल के लिए अच्छा है। तो थैंक यू वेरी मच। लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब।